नमस्कार सेर्वासियों मेरा नाम प्रदीप कपूर है जैसे कि आपके मुझे एक बहुत एहम सवाल पुछा है ये शेहर ध्वनी प्रदूशन से कैसे बच सकता है मेरा मानना ऐसा है कि जब तक हम खुद इसका एक दायत्व नहीं निवाएंगे तब तक शहर क्या अगर भगवान भी धर्ती पे आ जाये तो वो नहीं बचा पाएगा ऐसा मेरा मानना है और उसके लिए कुछ चीज़े है जो छोटी छोटी चीज़े है लेकिन हमारे जीवन में इतना महत्वा की महत्वा देंगी वो कि उसका जो परिनाम होगा वो हम सारे शेहर वाशों के लिए बहुत बहुत अच्छा होगा तो मैं उसमें से कुछ चीज़े है जो मैं बोलना चाहूंगा जैसे कि हम जब गाड़ी चलाते है पहली चीज हम यह नहीं देखते कि आगे वाला स्लो क्यू जा रहा है हम तो सिफ अपने बारे में ही सोचते है और बस हमें अपनी घाई लगी होई रहती है तो कुछ छोटी हे जो हमें गाड़ी चलाते वोग वाहान चलाते वक Сейчас कि यह द्धोनी प्रधूशन है तो द्धोनी कहीं चीजों से आती है तो थोड़ी थोडी से जह ह्में ध्यान में रखनी है जैसे कि अपना प्रड़ी ऑसमें पीड़ी है उनमें बिल्कुल नहीं रहा है उन्हें से लग प्रीडी है वो मिस्स कर रही है काफी सिगनल्स ब्रेक कर देते हैं काफी दूसरे को हौन बजा-बजा के गाही में पहुचने के लिए इरिटेट कर देते हैं और उसका परिणाम यह होता है वो बंदा तो पहुच जाता है लेकिन जो उसके आगे या दायबाय जबी होगा उस सोचके देखें आज हम जैसे कि वातावरन के लिए भी बहुत बोलते हैं हम साइकल मैं खुद साइकल चलता हूँ अगर मेरे साइकल चला रहा हूँ मेरे दायबाजू बायबाजू कोई हौन बजाता है तो मैं फोकस नहीं कर पाता हूँ मुझे देखना पड़ता कि कोई इ उसके कारण उसकी अगर भगवान ना करे कुछ बड़ा हाथसा हो जाए उसके साथ तो क्या होगा यह तो मैं बोल नहीं सकता बड़ और बोलते हुए भी दुख होगा तो इसके लिए मैं उसके लिए पूर्ण विराम दूंगा तो यह एक तो हो गया पेशन्स लेवल दूस है तो मेरी अपील होगी सारे शहरवासियों से हम 13 मार्च को थाना सिटी पुलिस, ट्राफिक पुलिस, हिराली फाउंडेशन और हमारे सारे साइकलिस्ट भाई, भैन हम काफी दन आ रहे हैं आपके शहर में साइकल चलाने के लिए और एक आवान करने के लिए सब को करने के लिए कि हौन ना बजाये और मैं तो यह चाहूंगा हला कि वो 13 मार्च नो हौन डे माना जाता है बट सभी शहरवासियों से यही निवेदन होगा क्रिपया हौन ना बजाया करे जब भी आप गाड़ी चलाते हैं थोड़ा सा धीरज रखे और सफर आपका बहुत शब्दों के साथ मैं पूर्ण विराम देता हूं अपने शब्दों को जय हिन जय भारत जय जुलिलाल जय माराश्रा